कॉल आने पर आवाज़ नहीं आती है, अगर कॉल करते टाइम आपको सामने वाले की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है या फिर आपकी आवाज़ सामने वाले को सुनाई नहीं दे रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। अगर आपको कॉलिंग के दौरान इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है, कॉलिंग साउंड प्रॉब्लम हो रही है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको अपनी फ़ोन ऐप पर लॉन्ग प्रेस करके ऐप इन्फो ऑप्शन पर क्लिक करना है या फिर अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। इसके बाद सेटिंग्स पेज में आप ऐप मैनेजर, ऐप लिस्ट या ऐप ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद आपके फ़ोन की सभी ऐप्स आपके सामने आ जाएंगी। इनमें फ़ोन ऐप पर क्लिक करें। अब फोर्स स्टॉप ऑप्शन पर क्लिक करके फ़ोन ऐप को फोर्स स्टॉप कर दीजिए। इसके बाद स्टोरेज यूसेज ऑप्शन पर क्लिक करके और क्लियर कैच और क्लियर डेटा ऑप्शन पर क्लिक करके फ़ोन ऐप का कैच और डेटा क्लियर कर दीजिए। अब फ़ोन की सेटिंग्स में मोबाइल नेटवर्क ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद अपनी सिम सेलेक्ट करें। आप जिस सिम पर कॉल करते हैं उसे सेलेक्ट करें। अब नेक्स्ट पेज में प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद 5G ऑटो या 4G ऑटो ऑप्शन को अनसेलेक्ट करके वापस सेलेक्ट करें। इसके बाद यहां से बैक आएं और ऑपरेटर ऑप्शन पर क्लिक करें। अब ऑपरेटर ऑप्शन के अंदर ऑटो सेलेक्ट ऑप्शन को एक बार अनसेलेक्ट करके वापस सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद अपने फ़ोन में एरोप्लेन मोड या फ्लाइट मोड को ऑन करके फिर वापस टर्न ऑफ कर दीजिए। ये सब सेटिंग्स करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और अब आप किसी को भी कॉल करेंगे या आपके फ़ोन में कॉल आएगी, उसमें आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।